गधे की पत्नी कसम खाती है और जानवर हंसते हैं। गधा अपनी छाती पीटते हुए और जोर जोर से रोते हुए, हाय हाय, मेरी पत्नी मर गई। यह मेरा कैसा भाग्य है। हे पत्नी, जाने से पहले तुमने मुझसे कैसी कसम खाई थी। गधे, मेरे मरने के बाद फिर कभी शादी मत करना। हे मेरी पत्नी, मैंने तुमसे कहा था। नहीं पत्नी, मैं दोबारा शादी क्यों करूं? मैं तुम्हारे बिना नहीं रह सकता। लेकिन मैं मन ही मन सोच रहा था, अगर मुझे बकरी या गधा मिल जाए तो मैं फिर से परिवार शुरू करूंगा। लेकिन अफसोस, तुमने अपनी कसम तोड़ दी। अब अगर मैं अपनी कसम तोड़ता हूं तो ये पाप होगा। पत्नी, जानती हो, तुमने मुझसे कसम खाई है, लेकिन जानती हो, मैं अपनी पत्नी के बिना जिंदा नहीं रह सकता। अब मुझे सुबह कौन जगाएगा और कहेगा, हे गधे, उठो, मुझे चावल पकाने हैं। कौन मेरा सिर पीटेगा? कौन मुझे गधा कहकर गाली देगा? पत्नी, तुम तो, हालांकि मैं जीते जी रोज झगड़ता था, मैं तुम्हारे झगड़े के बिना एक दिन भी नहीं रह सकता था। अब बीवी के बिना कैसे रहूंगा? और वो कसम, जाते वक्त तुमने मेरे कान पकड़े थे और कहा था, गधे, अगर मेरे मरने के बाद तुमने शादी की तो मैं भूत बनकर तुमसे चिपक जाऊंगा। अब मेरे दिमाग में डर बैठ गया है। अगर मेरी दोबारा शादी हुई और तुम सच में भूत बनकर वापस आ गए तो मेरी हालत बहुत खराब हो जाएगी। अरे, अब मैं रो रहा हूँ, पर रोते हुए हंस भी रहा हूँ, क्योंकि तुमने मरते वक्त भी मुझसे कसम खाई थी। दूसरे लोग अपनी बीवियां खो देते हैं और दोबारा शादी कर लेते हैं, और मैंने गधे के रूप में वो मौका गंवा दिया। हाय, अब मेरी जिंदगी बिल्कुल अकेली है। मैं अकेले बैठकर रोऊंगा, अकेले खाऊंगा, अकेले सोऊंगा और अकेले ही माथा पीटूंगा। क्या ये जिंदगी गधे की जिंदगी है, या गधे की जिंदगी? लोमड़ी, हंसते हुए और पेट पकड़ते हुए, अरे बाप रे, ये तो बड़ी ही जबरदस्त कहानी है। साले भाई, तेरी बीवी ने तुझे कसम दी है और तू मान रहा है। अरे गधे, तू तो गधा है। अगर तू दोबारा शादी कर ले और अगर तेरी बीवी सच में भूत बन गई तो क्या होगा? तुझे डरना आता ही नहीं, बस डराता है। तू इतना रो रहा है कि मेरा गला सूख गया है, हंस भी नहीं पा रहा। मैंने सोचा, तेरे रोने में डर से ज्यादा मजाक है। जब तेरी बीवी जिंदा थी तो तुझे पीटती थी, गालियां देती थी, झगड़ती थी। अब मरने पर भी तुझे चैन नहीं देगी, उसने कसम खा ली है। ये बीवी तो कमाल की है। मुझे लगता है, अगर तू शादी नहीं करेगा तो तेरी जिंदगी बिल्कुल सूखी रहेगी, लेकिन अगर तू करेगा तो तेरी बीवी भूत बनकर तेरे गले पर बैठ जाएगी। हाँ हाँ हाँ, ये तो किसी फिल्म की कहानी है। हाथी गंभीर भाव से पर मुस्कुराते हुए, गधे भाई, कस्में तो बहुत देखी हैं, पर ऐसी कसम जिंदगी में कभी नहीं सुनी। लोग मरते हैं और कहते हैं, मेरी कब्र पर फूल चढ़ाओगे, मेरा नाम मत भूलना, पर तुम्हारी बीवी कहती है, शादी मत करना। अरे, ये तो बिल्कुल नया नियम है। मैं हाथी बनकर जंगल के नियम का पालन करता हूँ, पर तुम गधे बनकर अपनी बीवी के नियम का पालन करते हो। तुम रोते हो, मैं समझता हूँ कि इसमें दुख है, पर जब तुमने कहा, तुम्हारी बीवी भूत बनकर आएगी, तो मैं हंसते हंसते जमीन पर गिर पड़ा। अगर वो सच में आ गई, तो तुम्हारे आंसू दोगुने हो जाएंगे। गधे भाई, मेरी सलाह है, शादी बिल्कुल मत करना। फिर भी, अगर तुम चाहो तो चुपचाप कर लो और भूत को मिठाई खिलाकर खुश कर दो। तुम्हारा रोना इतना जोर से है कि नदी की मछलियां भी सोचती हैं, आज जरूर कोई नाटक हो रहा है। शेर, राजसी मुद्रा में, दांत निकालकर मुस्कुराते हुए, गधे, मैं शेर राजा हूँ। मैं दुख का आदर करता हूँ, लेकिन तुम्हारी कसम की कहानी सुनकर मैं अपनी हंसी नहीं रोक पाया। तुमने रोते हुए कहा, मेरी पत्नी ने मरने से पहले मुझसे कसम खाई थी। ये सुनकर मुझे लगा कि तुम्हारी पत्नी वाकई समझदार थी, क्योंकि वो जानती थी कि तुम अपनी पत्नी के बिना नहीं रह सकते। इसीलिए उसने मरने के बाद भी तुम्हारा जीवन रोक दिया। गधे, तुम्हारी चीखें सुनकर मेरे महल की दीवारें दरक रही हैं। अपनी कसम मत तोड़ना, वरना भूत आकर तुम्हें इतना रुलाएगा कि पूरा जंगल बह जाएगा। खैर, मैं एक शाही घोषणा कर रहा हूँ। तुम्हारी चीखें सुनकर मेरे सैनिकों को लगा कि युद्ध शुरू हो गया है। दरअसल, ये युद्ध नहीं, बल्कि गधे की पत्नी की चीखें थीं। हाँ हाँ हाँ।
टुनटुनी नाचते हुए, नकल करते हुए। ओह पत्नी, मेरी पत्नी ने मरने से पहले कसम खाई थी। ओह मेरा माथा। सब हंसते हैं और खाते हैं। गधे, मैं तेरे आंसुओं से एक नया गाना बनाऊंगा, कश्मीर कन्ना रीमिक्स। इसमें 3 लयबद्ध धुनें होंगी। 1 आंसू, 2 माथे पर थप्पड़, 3 ओह ओह चीखें। अगर तू इसे YouTube पर रिलीज करेगा तो इसे रोजाना लाखों व्यूज मिलेंगे। मैं तेरे आंसुओं से एक कॉन्सर्ट करना चाहता हूँ। इसका नाम होगा कश्मीर कन्नार रात। फिर जंगल के सभी लोग आकर नाचेंगे और तू माइक्रोफोन पर रोएगा। भालू हंसते हुए और शहद का बर्तन फेंकते हुए। अरे गधे भाई, तेरी जिंदगी तो सच में एक नाटक है। तेरी बीवी के मरने के बाद भी चैन नहीं है। कसम से, तू अभी रो रहा है और डर भी रहा है, कहीं वो भूत ना बन जाए। मैं सोच रहा था, अगर तेरी शादी हो गई तो तेरी बीवी भूत बन जाएगी, तू फिर रोएगा और हम फिर हंसेंगे। मतलब तेरा रोना कभी खत्म ही नहीं होगा। तूने कहा था, अब मुझे कौन गाली देगा, कौन लड़ेगा? अरे बाप रे, क्या तू गधा बने बिना और मुझे गाली दिए बिना नहीं रह सकता? फिर अगर तुझे नई बीवी नहीं मिली तो तू दर्द से मर जाएगा, और अगर मिली भी तो भूतों के डर से मर जाएगा। मैं जहां भी देखूंगा तू मर जाएगा। हाँ हाँ हाँ। सारे जानवर हंसते हंसते लोटपोट हो रहे हैं, उनके पेट फट रहे हैं। गधा, लाल आंखें, गुस्से से रोता हुआ। तुम सब मुझ पर हंस रहे हो। तुम नहीं समझते कि शपथ लेने के बाद मुझे सचमुच बंदी बना लिया गया है। मैं रो रहा हूँ, उदास हूँ, डरा हुआ हूँ। हाय, मैं जला हुआ गधा हूँ। मेरी पत्नी चली गई, मैं हंसी का पात्र बन गया हूँ। सब फिर हंसते हैं और जमीन पर लौटते हैं, जिसकी आवाज पूरे जंगल में गूंजती है।